काफी अरसा बीत गया है। काफी अरसा बीत गया है। जाने अब वो कैसा होगा। वक्त की सारी कड़वी बातें चुपचाप ही अब सहता होगा। अब भी भीगी बारिश में वो बिन छतरी के चलता होगा। मुझसे बिछड़े अरसा बीता, अब वो किससे लड़ता होगा। अच्छा था जो साथ ही रहते, बाद में उसने सोचा होगा। अपने दिल की सारी बातें खुद से खुद ही करता होगा। काफी अरसा बीत गया है। काफी अरसा बीत गया है। जाने अब वो कैसा होगा।